तो ये था ब्लूस्टार का एकदम ब्रांड न्यू विंडो एसी, जिसमें से नॉइज आने की रीजन बता रहा था कस्टमर, जिसके लिए हम आ गए इसको ठीक करने के लिए। तो मेरा सर जी, इससे जो नॉइज इशू का प्रॉब्लम आ रहा था यही था कि इसका जो कंप्रेसर का तीनों नाट रहता है उस नाट ढीला हुआ था, जिसके लिए ये वाइब्रेट करके साउंड को फैला रहा था। तो इस एसी का जो नॉइज वाला प्रॉब्लम था अभी तो इसका सॉल्व हो गया। अब मैं इसको अच्छे से इंस्टॉल कर दूंगा जहाँ पे ये था। तो इस विंडो एसी का जो नॉइज वाला प्रॉब्लम था वो सॉल्व कर दिया, और ये जहाँ पे इंस्टॉल हुआ था मैं इसको वहाँ पे लगा दिया। लगाने के बाद हमारा एसी कुछ इस टाइप से दिख रहा था, एकदम अच्छा खासा।